हाँ जी, तो फाइनली अपने नए ट्रिप की शुरुआत हो चुकी है। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है हरविंदर और मैं अपनी इस कैंपर वैन पे निकल चुका हूँ स्पीति विंटर को एक्सप्लोर करने के लिए। और अभी हूँ मैं नारकंडा में। नारकंडा के व्यू आप देख सकते हो कि कितने अच्छे हैं और अभी लेटेस्ट यहाँ पे स्नोफॉल होके हटा है। रोड कोई भी बंद नहीं है। शिमला से सिर्फ 50 या 60 किलोमीटर आगे आप नारकंडा में आगे इस तरह के आप वेदर एंजॉय कर सकते हो। ट्रिप का आज मेरा पहला दिन है, तो आगे आगे बहुत कुछ एडवेंचर आपको देखने को मिलेगा। कैंपिंग करेंगे, स्नो में कैंपिंग करेंगे, सब कुछ फूड वगैरह कोई बाहर से नहीं लेने वाला मैं। जैसे कि आपको पता है मैं कैंपर वैन के अंदर ही सब कुछ बनाता हूँ। जिसने अभी तक फॉलो नहीं किया फॉलो जरूर कर लेना और फुल व्लॉग देखने के लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। लिंक उसका आपको बायो में मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगी तो शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं एक नए व्यू के साथ। बाय बाय।